الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون وقال تعالى انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه ومأواه النار وما للظالمين من انصار وقال تعالى وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وقال عز وجل ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وعد له عذابا عظيما تمام تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس اللہ رب العالمین نے ہمیں اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا اور بندگی کا طریقہ بتانے کے لیے ہمارے طرف اپنے پیغمبروں کی بعثت فرمائی تاکہ ہم پر اللہ رب العالمین کی حجت قائم ہو جائے کل قیامت کے دن کوئی بندہ یہ نہ کہہ سکے اے میرے رب مجھے زندگی کا مقصد نہیں معلوم تھا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم درود و سلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے حدیثوں میں ہلاک اور برباد کرنے والی چیزیں اور وہ گناہ جن سے زندگیاں تباہ اور برباد ہو جاتی ہیں ان سے اپنی امت کو ڈرایا اور ہر قسم کے گناہ سے بچنے کی تاکید فرمائی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اس حمد و صلاۃ بر نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد آج رمضان المبارک کی 17 تاریخ یہاں چل رہی ہے 1436 ہجری ہے مطلب ہم نے اس ماہ مبارک کے اب تک 17 روزے رکھ لیے اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم رمضان کے ہر ہر لمحے کو غنیمت سمجھیں اور اس کا صحیح فائدہ اٹھاتے ہوئے صحیح معنوں میں اے اللہ تیری عبادت کریں اور اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان 17 روزوں کو قبول فرما لے اور مزید روزوں کو اور بھی بہتر طریقے سے رکھنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرما آمین سلسلہ جاری ہے اس عظیم ترین کتاب کا جس کتاب کا ذکر اہل بمبئی کے سامنے جب کیا گیا تو ان لوگوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ آئندہ رمضان آپ ہو سکے تو ہمیں وہ پوری کتاب پڑھائے یا جہاں جہاں اس کتاب کا ذکر کیا گیا وہاں وہاں لوگوں نے جو ہے اپنے خواہشات کا اظہار کیا کہ کیا بہتر ہوتا کہ اس کتاب کو کوئی ہمیں پڑھا دے کوئی ہمیں سمجھا دے تاکہ ضروری باتیں جو اس کتاب میں بیان کی گئی ہیں وہ بھی ہمیں معلوم ہو معلوم ہے آپ کو کون سی کتاب ہم پڑھ رہے ہیں الدروس المهمة لعامة الأمة عربی میں اس کا نام ہے اردو میں اہم دینی اسباق جس میں 4 اہم مضامین ہم پڑھ رہے ہیں
توحید، دوسرے فقہ، تیسرے اسلامی آداب اور اخلاق، اور چوتھے جنازے کے مسائل۔ اس میں سے ہم نے توحید کو مکمل تفصیل کے ساتھ پڑھ لیا، عقید توحید کو ایک اس کتاب میں جو بیان کیا گیا، اسی طریقے سے فقہی مسائل میں وضو اور طہارت سے جڑے ہوئے مسائل کو ہم نے تفصیلی طور پر پڑھ لیا۔ تیسرا باب چل رہا ہے جو اسلامی اخلاق اور آداب مصنف رحمۃ اللہ نے بیان فرمائے ہیں، تو اس تیسرے چیپٹر میں انہوں نے اسلامی اخلاق، اسلامی آداب اور بڑے بڑے گناہ جن سے انسان کو بچنا ضروری ہے، ان تین چیزوں کو ذکر کیا ہے۔ اس کے بعد چوتھا اور آخری چیپٹر انہوں نے شروع کیا اور وہ ہے جنازے کے مسائل۔ تو قبل اس کے کہ ہم جنازے کے مسائل پڑھ لیں، حالانکہ بتا دیا گیا تھا لیکن یہ بھول گئے تھے ہم، یہ بتانا آپ کو کہ اس تیسرے چیپٹر میں ایک مضمون ہے چھوٹا سا بڑا اہم، اور وہ ہے خطرناک قسم کے گناہوں سے اپنی زندگی کو بچانا۔ چند گناہوں کا تذکرہ سرسری طور پر مصنف رحمۃ اللہ نے فرمایا ہے جس کو ہم پڑھ لیں گے انشاءاللہ، اس کے بعد جنازے کے مسائل بھی جو کہ چوتھا اور آخری چیپٹر ہے پڑھیں گے۔ قبل اس کے کہ میں پڑھوں، کیونکہ بیچ میں تھوڑی سی چھٹی مل گئی تھی آپ لوگوں کو، تو چھٹی میں عام طور پر انسان جو ہے بھول جاتا ہے، مطلب اس کتاب سے چھٹی ملی تھی، دوسرے دروس تو یقیناً آپ نے شرکت شیخ کے جو ہے کیے ہوں گے، شیخ نور الدین حفظہ اللہ کے۔ تو قبل اس کے کہ ہم آگے بڑھیں، تھوڑا سا مراجعہ ہو جائے ہمارا سوالات کی شکل میں، تاکہ جو ہے آپ لوگ جواب بھی دے جائیں اور انشاءاللہ آپ کو انعام بھی ملے، اور سننے والوں کو انشاءاللہ معلوم ہو کہ کیا ترتیب سے ہم چل رہے ہیں۔ سب سے پہلے جو مضمون ہم نے شروع کیا تھا وہ ہے عقید توحید۔ عقید توحید میں کن کن نکات پر گفتگو کی گئی ہے؟ اٹھو بیٹا، عقید توحید میں کن کن پوائنٹس پر گفتگو کی گئی ہے؟ توحید کے اپوزٹ، زبردست، آئیے، کیا نام ہے آپ کا؟ عبدل مقتدر، زبردست۔ انگلش، اردو؟ انگلش میں دو کتابیں ہیں، یہ ایک ہی ہے، کون سی چاہیے؟ ایک لے لیجیے۔ بہت صحیح جواب تھا بچے کا، اسلام کے ارکان، ایمان کے ارکان، احسان اور اس کے ارکان، حالانکہ ارکان ہی رکن ہے بہرحال، اور توحید اور اس کی قسمیں، شرک اور اس کی قسمیں، یہ سب ہم نے پڑھ لیے تھے۔ بچوں میں سے کوئی جواب دے کہ ایمان کے کتنے ارکان ہیں اور وہ کیا ہیں؟ جو بچے ہیں وہی ہاتھ اٹھائیں، بچے مطلب 15 سال سے کم۔ اچھے جی بیٹے، آپ بتائیے۔ نہیں نہیں، آپ نے، آپ جی بیٹا، آپ ہاتھ چھوڑ کے بتائیے، ایمان کے کتنے ارکان ہیں اور کیا ہیں؟ جی دو مرتبہ آخرت پر ایمان لانا، پھر سے کرو، بھول گئے شاید، ہاں بول دیا آپ، نہیں بولنا کوئی اور، چار بتایا آپ، اللہ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، تقدیر پر ایمان، یہ چار بتایا آپ، دو چھوٹ گئے، ہاں پانچ، کیا چھوٹا؟ آپ ٹھہرے رہیے بیٹے، یہ جو چھوڑ دیے وہ آپ بولیے، انعام ملیں گا انشاءاللہ۔ نہیں شروع سے نہیں، انہوں بھیا جو بولے وہ پانچ بولے، ایک چھوڑ دیے رکن، کون سا رکن چھوڑے وہ؟ آپ نہیں سنے ان کی بات، ایک مرتبہ سنائیے بھائی، چھوٹے بھائی کو، کیا نام ہے آپ کا؟ کیا؟ فدا الرحمن، فدا الرحمن کو آپ سنائیے، جو ارکان آپ سنائیں ہم کو، سنو بیٹے فدا الرحمن، ایک چھوڑے نا، انہوں کون سا چھوڑے وہ؟ نہیں آپ ترتیب سے یاد کیے، ہاں بولو انگلش میں بھی، بولیے انگلش میں، اب سکس، ٹیل می واٹ آر دا سکس پلرس آف ایمان، ٹو بلیو ان، ڈیوائڈ،
पूरे बोलिए ना एक साथ ताकि मैं कंफ्यूज हो जाऊं। बच्चे को बोलने दीजिए भाई, तो बच्चा हिम्मत करके बोला तो बिलीव इन डिवाइन डिंग, तो वो तो बोले ना बेटे। अच्छा आप पूरे बोलिए, हाँ कंटिन्यू। जबरदस्त, आइए दोनों भी आप पांच बोले भाई, एक छोड़ दिए बच्चा पूरा बोले देगा इंग्लिश में, इंग्लिश अरबी तेलुगु किसमें भी, बहरहाल याद रखना कौन सी किताब इंग्लिश और इंग्लिश है, नहीं भूल गया। ये दो बुक्स है देखो बेटे, इस्लामिक बिलीव, क्या है फ्यूनरल राइट्स एंड ड्यूटीज, ये कौन सी होना बेटा, कौन सी दुविधा नहीं, ये ले लीजिए आप पढ़िए, पांच नहीं छह है। हेलो जी, तकदीर पर ईमान लाने के लिए चार चीजों पर ईमान लाना जरूरी है, पढ़े थे हम, क्या है वो चार चीजें। इंसान का ईमान तकदीर पर उस वक्त तक सही नहीं होगा जब तक कि वो चार चीजों पर ईमान ना ला ले। क्या है वो चार चीजें, एक हाथ उठाए सिर्फ, तकदीर पर ईमान लाने के, जिसको ईमान तकदीर पर ईमान के अरकान बताए गए हैं, चार चीजें, एक दो तीन चार, एक हाथ उठा। अब्बा अम्मी का बच्चा, जी बेटे लिखे रखे बोल के, एक हाँ परेशान नहीं होना, अच्छा बुरा होता बोल के, चलो ऐसी चाय दिन में। तीसरा ठहरिए, किसी को और को, तकदीर पर ईमान लाने के लिए चार चीजों पर यकीन होना जरूरी है, तब जाकर हमारा ईमान तकदीर पर सही और दुरुस्त होगा, बड़े छोटे कोई भी भाई। अल्लाह अकबर, एक बोला बच्चा के अल्लाह ने जो लिखा है उस पर ईमान हो, किताबत लिखना, और तीन चीजें हैं, जी बेटे हवा में, पहले सवाल समझे आप, नबी ससम पर ईमान लाना, तकदीर पर ईमान लाने के लिए चार चीजें हैं, नंबर एक किताबत, अल्लाह ने हर चीज लिख दी है ये हमें यकीन हो, बड़े छोटे कोई भी, आगे से पीछे से, कारी आलिम हाफिज आमद, नहीं नहीं आप याद करो बैठ के, आप ही अकेले देखो भैया संभाल लो जरा, किताबत अल्लाह लिखा दिया हर चीज, और क्या है तीन चीजें जी, जबरदस्त, अल्लाह के इल्म पर लिखने पर ईमान, अल्लाह जो चाहता वही होता है, जबरदस्त खुश कर दिए, आ जाओ आप एक बोले बैठिए, अल्लाह जजाय खैर दे, आप कितने किताब खुश करना, उर्दू उर्दू की अच्छी किताब उसे तो भी ले लो, सब अच्छे है वैसे, एक बच्चा मेरे मुझसे इनाम लेना बाकी है, आप शायद नहीं, एक बच्चा मुझसे यहां इनाम लेना है ला हौला वला कुव्वता बिल्लाह का, आज ले लो आज, जिंदगी का भरोसा नहीं, बोले अच्छी। चलिए उसके बाद जो है हमने वुजू फिक पढ़ा था, फिक में बहुत सारी चीजें पढ़ी थी, जैसे वुजू और उससे जुड़े हुए मसाइल, बल्कि उससे पहले नमाज और उससे जुड़े हुए मसाइल, नमाज की शर्तें मैंने बयान की थी, नमाज सही होने के लिए कुछ शर्तें हैं, उनमें से कोई दो शर्तें बताइए बच्चे, माशाल्लाह जी बेटा, नमाज की शर्तें, अरकान नहीं बोला मैं, वक्त का दाखिल होना जी, बुलुगियत नमाज की शर्तों में से, आइए ये क़िबला रुख होना और वक्त का दाखिल होना नमाज, उर्दू इंग्लिश, नमाज कुछ चीजों से बातिल हो जाती है, बातिल हो जाती है, उनमें से जो याद है वो बताइए, बच्चे हाथ ज्यादा उठा रहे,
बड़े बोल रहे होंगे हम क्यों उठाना नहीं, या याद नहीं है जी? आप एक मिनट बेटा, हंसने से बहुत अच्छे है। नमाज के दौरान कोई चीज खाएं या पीने आ जाएं या हंसने से नमाज बातिल हो जाती है। वजू तोड़ने वाली चीजें हमने बताया था, उनमें से चार चीजें जिक्र कीजिए। वजू तोड़ने वाली चीज कौन सी? किताब उठाना, आप इनाम लिए इससे पहले? कब? 10 साल पहले। इस साल अभी लिए क्या, पूछ रहा हूं कौन आप पे से इनाम नहीं लिए? आपने लिए शर्मा बेटे, कल मिला था, परसों मिला था। अच्छा आप कल बोली बोली बोली, चार चीजें जिक्र कीजिए। वजू जिससे टूटता जो पड़े आप हमारे पास यहां, जबरदस्त। शर्मगाह को बोलो, शर्मगाह चीज नहीं है, सही है। शर्मगाह को बगैर कपड़े के हाथ लगाना, एक शर्मगाह से कुछ चीज निकलना, सही है। इस्लाम से बाहर निकल जाना, जबरदस्त। तीन बोले आप, तीन भी सही है, चौथा याद है? याद नहीं आ रहा। आइए किताब कौन सी? उठे उठिए आप, इंग्लिश। थैंक यू, नहीं जजाक अल्लाह खैर, बोलो बेटे। थैंक यू, हेलो थक गए। हाँ वो तो उन्होंने बोले शर्मगाह से निकलने से सारी चीजें आ जाती हैं, दोनों शर्मगाह से जो चीजें निकलती है बोल दिया, वो जो वो छोड़े वो बोली आप। कुछ खाने से होता क्या वजू टूट जाता क्या? कुछ भी नहीं टूटा, नहीं कुछ भी खाओ। इनो बोलते हैं उठिए, हाथ ही नहीं उठाया, हाथ उठाना क्या जिम्मेदारों को माफ है क्या? बगैर हाथ उठाए बोल दिए कैंसल इनाम। जी जी भाई, जो ये नहीं बोले, तीन बच्चा तीन बता दिया। वसू जी ऊंट का गोश्त खाने से उठ उठता, शाबाश। आइए आप क्या बोले? वो जो बोले वो बोले आप, वो भी सामने बोले आप। चलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में बयान फरमाया है, इजतनिबुस सबअल मुबिकात, अश्शर्क बिल्लाह والسحر وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات متفق عليه। आइए आज के इस दर्स में हम सुनते हैं वो गुनाह जो इंसान की जिंदगी को बर्बाद करते हैं, बड़े बड़े गुनाह जिनसे बचना जरूरी है, और उनमें सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है, और उसके अलावा भी बाज ऐसे खतरनाक किस्म के गुनाह हैं जो इंसान की जिंदगी और आखिरत को तबाह और बर्बाद कर देते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन को नाराज करने वाले और दुनिया के अमन अमान को खराब कर खत्म करने वाले और इंसान की आखिरत को खराब करने वाले गुनाह, उन गुनाहों का जिक्र किया जा रहा है। उसमें सबसे पहले मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते, गौर से सुनिए, दौरान दर्स भी सवाल किया जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम हदीस की रोशनी में मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, बड़े बड़े गुनाह जिनसे इंसान अपनी जिंदगी को बचा के रखे, उनमें से वो सात मुबिकात हैं, वो सात हलाक करने वाले गुनाह हैं जिनका जिक्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में किया है, और उस हदीस को इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम रहिमहुमुल्लाह ने रिवायत किया है। हदीस के अल्फाज कुछ इस तरीके से हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इजतनिबुस सबअल मुबिकात, सात हलाक करने वाली चीजों से बचो, सात सेवन हलाक करने वाली चीजों से बचो। नबी अलैहिस्सलाम ने उसका जिक्र किया, अश्शर्क बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिर्क करना, वस्सहर और जादू करना, وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق, किसी इंसान का ना हक कत्ल करना या किसी जान का कत्ल करना ना हक, तीन, واكل الربا, सूद खाना, चार, واكل مال اليتيم, यतीम का माल खाना, पांच, والتولي يوم الزحف, मैदान जंग से पीठ फेर के जाना, छह, وقد المحسنات المؤمنات الغافلات, भोली भाली पाक दामन ईमान वाली औरतों पर इल्जाम लगाना। ये सात ऐसे गुनाह हैं जिनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे बचो, और इन गुनाहों का असर क्या होता है? अल मुबिकात, मुबिकात यानी हलाक कर देने वाली। ये सारे सात किस्म के गुनाह
इंसान की ज़िंदगी को हलाक और बर्बाद कर देते हैं, लिहाजा इससे बचना ज़रूरी है। उसमें पहली चीज़ शिर्क है, हमने उसको पढ़ लिया। शिर्क किसको कहते हैं, शिर्क की किस्में क्या हैं, ये पहले चैप्टर में हमने पढ़ लिया, उम्मीद कि आपको याद होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्ना व मअवाहुन नार, यकीनन जो अल्लाह के साथ शिर्क करेगा अल्लाह ताला ने उस पर जन्नत को हराम करार दे दिया और उसका ठिकाना दोज़ख़ की आग है। शिर्क की मज़म्मत पर यह एक आयत है, बहुत सारी आयतें हैं जो हमने जहाँ शिर्क का मौजू आया था वहाँ तफसील से हमने पढ़ लिया। दूसरी चीज़ जो इंसान की ज़िंदगी को हलाक करने वाली है वह है सहर यानि जादू। जादू जो हराम ज़राए को इस्तेमाल करते हुए, जैसे जिन की मदद, शैतान की मदद, खबीथ हरकतें करते हुए जादू किया जाता है, जिसकी अपनी जगह बहुत ज़्यादा किस्में हैं। उनमें सबसे ख़तरनाक किस्म का जादू सहर उत्तफरीक है, मियाँ बीवी को अलग करने का किस्म का, अलग करने के लिए जादू किया जाता है, जिसको सहर उत्तफरीक कहते हैं। इसी तरीके से सहर उल्महब्बा भी है, मियाँ बीवी के दिलों में मोहब्बत पैदा करने के लिए, किसी दो लोगों के दरमियान मोहब्बत पैदा करने के लिए भी जादू किया जाता है, किसी को बीमार करने के लिए, किसी को तबाह करने के लिए, किसी को जो है नुकसान पहुंचाने के लिए, बहुत सारी किस्म है जादू की। ये एक लंबी फहरिस्त है, एक लंबा मौजू है। यहाँ हमारा मौजू जादू नहीं है, बल्कि बताना मकसद ये है जादू जो कि इस्लाम में बहुत बड़ा गुनाह है, बल्कि आयतों की रोशनी में कुफ्र है, लिहाजा उससे अपनी ज़िंदगियों को बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमाता है कुरान में वमा कफर सुलेमान वलकिन शयातीन कफरु युअल्लिमून अन्नास अस्सहर युअल्लिमून अन्नास अस्सहरा। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया, बल्कि उन शैतानों ने कुफ्र किया जो लोगों को जादू सिखाते थे। आगे की आयतों में अल्लाह ताला फरमाता है इन्हीं आगे की आयतों में एक आयत है कि हारूत और मारूत जो लोगों को तालीम देते थे, सिखाते थे जादू, तो वो कहते थे कि हम आजमाइश के लिए हैं, इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर, हम आजमाइश के लिए हैं, लिहाजा तुम जादू करके कुफर मत करना, फला तकफुर कुफर मत करना। लेकिन लोग सीखते थे फैतअल्लमून मिनहुमा मा युफर्रिकून बिही बैनल मरई व ज़ौजी, तो जादू सीखा जाता था और उसकी एक किस्म पर अमल किया जाता था कि जादू के जरिए मियाँ बीवी को दोनों को अलग कर दिया जाता था, यानी उनका रिश्ता तोड़ दिया जाता था, या तो तलाक या खुला, बहरहाल दोनों में अलहदगी हो जाती थी। तो बहरहाल ये जादू के मुतालिक है। और जहाँ तक नबी अलैहिस्सलाम की हदीसें हैं तो बहुत सारी हदीसें हैं, उनमें से एक हदीस मशहूर हदीस नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सलासतुन ला यदखुलून अल्जन्ना, तीन किस्म के लोग जन्नत में दाखिल नहीं होंगे, मुदमिन खमर हमेशा शराब पीने वाला, वकाति और रहम रिश्तों को कट करने वाला, रिश्तों को तोड़ने वाला, व मुसद्दिकुम बिस्सहर और जादू पर यकीन रखने वाला या जादू करने वाला, इससे मुराद जादू करने वाला, जादू को जादू से तोड़ना या जादू करने वाला। ये जो है तीन चीज़ें हैं जो जन्नत काम, ये चीन तीन अमल करने वालों के मुतालिक बयान किया गया, ला यदखुलून अलजन्नता, ये लोग जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। इसी तरीके से सहाबा के बारे में आता है कि उन लोगों ने जो है सहाबा के बारे में, जैसे उम्मुल मोमिनीन हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला के बारे में आता है, उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह के बारे में आता है कि उन्होंने अपने दौरे खिलाफत में, यानी अपनी हयात में जादूगरों का सर कलम किया था तलवार से। जब साबित हो गया कि यह जादूगर है, लोगों में जादू करता है, तो उसकी गर्दन मार दी गई थी, उसकी गर्दन मार दी गई थी, यह उसकी सजा है। अल्लाह ये तो ये जादू के मुतालिक बात है और भी हदीसें मौजूद हैं। बहरहाल तो ये बहुत बड़ी बड़ा मसला है कि जादू इंसान किसी अपने मुसलमान भाई या बहन को नुकसान और तकलीफ़ या अजियत पहुँचा, सीधा से प्योबेट है, अजियत और तकलीफ़ पहुँचाने के लिए जादू करता है, और अल्लाह माफ़ फरमाए। आज हमारे दौर में जो है ये चीज़ आम हो चुकी है, बहुत सारे लोग जादू करते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा इन्वॉल्व हैं लेडीज़, औरतें, क्या हैं औरतें, लिहाजा जादू के बारे में मालूम होना चाहिए, जादू कुफ्र है और इसकी सज़ा कट, इस्लामी हुकूमत अगर हो तो। सऊदी अरब में जादूगर अगर पकड़ा जाए, साबित हो जाए, तो गर्दन मार दी जाती है आज भी। क्यों? क्योंकि जादू से बहुत पूरा मुआशरा तबाह हो जाता है, इनडायरेक्टली अटैक है, वो सामने से आपका दोस्त नज़र आता है लेकिन पीछे से आपके खिलाफ जादू कर देता है, आपकी पूरी ज़िंदगी तबाह हो जाती है, अल्लाह ने उसमें रखा है असर, ठीक है। तो जादू से अपने आप को बचाना, बाद लोगों ने जो है जादू का इनकार किया है,
जबकि कुरान से इसका असर साबित है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपके सामने सूरह बकरा की आयत पढ़ी, जिसमें बताया गया कि जो है जादू सीख कर लोग क्या करते थे, मियां बीवी को अलग करते थे। ये अल्लाह कुरान में कह रहा है, तो कैसे जादू का इनकार किया जाएगा? तो जादू साबित है, जादू हकीकत है, इसका इनकार कुफर है, क्योंकि इसका इनकार कुरान की आयत का इनकार है। हाँ, जादू को तोड़ है शरीयत में, किताब और सुन्नत की रोशनी में, जैसे मुअद्दतैन है, सूरह फातिहा है, दुआएं हैं, जिससे जादू का तोड़ होता है, शरीयत में उसकी इजाजत है। लेकिन जादू को जादू से तोड़ना, एक जादू को किसी ने जादू किया है, अब जादूगर के पास जाके इस जादू को खत्म करना, यह भी हराम है, क्योंकि बुराई का इलाज बुराई से नहीं किया जाएगा, हराम चीज का इलाज हराम चीज से नहीं किया जाए। एक आदमी सिगरेट शराब बहुत पी रहा है, उसको बोल रहे तुम सिगरेट शुरू कर दो, शराब छूट जाएगी। अरे बोलते नहीं, क्या बोलते, फर्रा में अरबी में बोलते हैं, अरबी में बोलते हैं, हदीस नहीं है, फर्रा मिन अल मतर व कामा तहत अल मिज़ाब, बारिश से बचने के लिए भागा, प्रणाली के नीचे जाके ठहर गया, बात तो वही चना, उधर से भागा इधर गया, वहां भी फिकता था यहां भी फिकता था। वैसे किसी को जो है जादू खत्म करने के लिए जादू का इस्तेमाल करना, यह हराम है, जायज नहीं। लिहाजा अगर कोई इसमें इन्वॉल्व है, रमजान का महीना है, तौबा कर लो। शौहर है, कहीं भी नहीं जाता, लेकिन जहन्नम बहुत खतरनाक चीज है, आम तौर पर मियां बीवी को जुदा करने के लिए दुश्मनियां, नऊज़ु बिल्लाह, अजीब किस्म की अदावतें हैं। बहरहाल एक लंबा मौजू है, एक बात सब याद रखिए, मैं और आप और औरतें जो सुन रही हैं या जहां तक मेरा मैसेज जा रहा है, हम सबको मरना है, हम सबको अल्लाह के पास जाना है। आप बिलीव करें, इंडिगो फ्लाइट से मैं आया, ऐसा अबर की वजह से, ऐसा हिली फ्लाइट, मैं बोला गया, डर भी गया, एकदम डर हो गया भाई, हिल तक प्लेन, हैदराबाद पहुंचते कि नहीं पहुंचते, आज शाम में मुंबई से आते, आज आज की बात, तो मौत कभी भी आएगी। मैं वही देख रहा था ऊपर, मैं बोला क्या है जिंदगी भाई, आदमी क्या क्या करता जिंदगी में, ये जिंदगी यही है, कब क्या हो जाए नहीं पता, कब जिंदगी खत्म हो जाए नहीं पता। लिहाजा अल्लाह से डरना बहुत जरूरी है, अपने आप को बचाना। जादू क्या करेंगे, कितना करेंगे जादू, कितना नुकसान पहुंचाएंगे, मरेंगे, उसके बाद इस जादू की सजा मिलेगी बहुत भयानक तरीके से, उसका डर, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, सात हलाक करने वाली चीजों से बचो, शिर्क के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में जिक्र किया जादू, जो कि आम हो गया है नऊज़ बिल्लाह, अपने मकासिद को, अपनी चीजों को हासिल करने के लिए या अपने गलत मकासिद को पूरा करने के लिए हर हराम काम करने पर आज का मुसलमान तैयार हो गया है। जादू कैसे मुसलमान कर रहा, समझ में नहीं आता, जादूगर भाई, जादूगर है मौजूद बाकायदा, उनके पास जाया जाता है, उनसे जो है जादू कराया जाता है, यहां से जादू दूर दूर तक होता है, इंसान कहीं भी रहो उसका असर होता है, क्योंकि जिन्नात मौजूद है ना, शयातीन ये काम करते हैं। लिहाजा अल्लाह महफूज रखे इस खबीस अमल से हम सबको, जो इसमें इन्वॉल्व है बचा कर, क्योंकि अल्लाह के पास जाना है और हिसाब देना है, कब तक किस पर कितना नुकसान पहुंचा किसी को, कब तक किसी को कितना नुकसान पहुंचाएंगे आप, आपकी जिंदगी तक ना, आपकी जिंदगी, आप मरकर तो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, मरने के बाद क्या हाल होगा, जब आपके अमल आपके सामने आएंगे उसमें लिखा होगा ये जादू करती थी, ये जादूगरनी थी, ये जादू जादूगरों के पास जाती थी, या ये जादू करता था, क्या हाल होगा, क्या क्या मुंह लेके जाएंगे अल्लाह के पास, लिहाजा डरें। तीसरी चीज, वक़्तुल नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, किसी इंसान को ना हक कत्ल करना, किसी की जान लेना, जान मामूली चीज नहीं है, लेकिन ताज्जुब होता है कि एक मोबाइल के लिए आज की दुनिया में एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को एक मोबाइल के लिए कत्ल कर देता है, चार पैसों के लिए या थोड़ी सी जमीन पाने के लिए कत्ल करता है, या हसद में आके कत्ल कर देता है। दुनिया में कितने मर्डर हो रहे हैं, क्या है जान लेना किसी, यानी पानी के जैसे खून को बहाया जा रहा है नऊज़ बिल्लाह, कत्ल आम हो चुका है दुनिया में। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में पेशिनगोई फरमाई थी, क़यामत की निशानियों में से एक निशानी क्या है, अलहर्ज यकथुरुल हर्ज, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में हर्ज ज्यादा हो जाएगा, सहाबा ने फरमाया हर्ज क्या है, आपने फरमाया कत्ल, कत्ल आम हो जाएगा गली गली, जब देखो यहां इसको मार दिया गया, वहां उसको मार दिया गया, वहां उसको मार दिया गया, वजूहात पर गौर कीजिए, मामूली सी चीज है। किसने आपको इजाजत दी, किसी इंसान, जिंदगी देने वाला अल्लाह ताला है, उसकी जिंदगी आप कैसे छीन रहे, जिंदगी कौन देता है, यही वो यूमी अल्लाह ताला देता है, अल्लाह ताला ने उसको जिंदा रखा है, आप उसको कत्ल कर रहे हैं, मर्डर कर रहे हैं उसका, खत्म कर रहे हैं उसको, बहुत बड़ा जुर्म है ये, बहुत बड़ा गुनाह है जो इंसान को हलाक करने वाला है। लिहाजा मोमिन कातिल नहीं होता है, मोमिन शिर्क नहीं करने वाला होता है, मोमिन जादूगर नहीं होता है, मोमिन कातिल नहीं होता है। सही ईमान हो तो किसी की जान नहीं लेगा। नबी अलैहिस्सलाम ने हदीस में बयान फरमाया कि किसी की जान नहीं ली जाएगी इल्ला
کسی کو قتل نہیں کیا جائے گا سوائے تین چیزوں کے. کیا ہے وہ؟ مرتد. دوسرا کسی اور کو قتل کرنے والا. تیسرا جادو کرنے والا. شادی شدہ جس نے زنا کیا ہے. تین لوگوں کے بارے میں, وہ بھی اسلامی حکومت ہے, سعودی عرب ہے, سعودی عرب اسلامی حکومت ہے. جس کو نہیں معلوم وہ معلوم کر لے, اور جس کو شک ہو آئیں وقت لے کر بیٹھ کے پوری دلیلوں کی روشنی میں سمجھیں. ٹھیک ہے, مذاق نہیں ہے. اسلامی حکومت ہے, مسلم بادشاہ ہیں, ان کو اجازت دی جائے گی, جیسے کہ سعودی عرب میں ہوتا ہے یہ چیز, کہ تین چیزیں اگر کوئی مرتد ہوتا ہے, ایک کوئی شادی شدہ زانی ہے, نمبر تین کسی کو قتل کسی نے کیا ہے, تو ان لوگوں کو مارا جاتا ہے. اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور وہاں ہوتا ہے. بعض لوگوں سے پہلے ہوتا تھا, اب نہیں ہوتا, اب بھی ہوتا ہے. اسلامی قانون نافذ. اس کے علاوہ لوگوں کو اختیار نہیں دیا گیا کہ آپ لوگوں کی جان لیں. ایک آدمی دوسرے انسان کو قتل کر رہا ہے, ایک آدمی دوسرے انسان کو قتل کر رہا ہے, ایک آدمی دوسرے انسان کی جان لے رہا ہے. نہیں, جان بہت اہم ہے انسان کی, جان کی بڑی قدر ہے. قرآن کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, سنیے, وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, جو کسی ایمان والے کو, کسی مومن کا قتل کرتا ہے جان بوجھ کر, یعنی غلطی سے نہیں مارا, کہ جیسے وہ تیر مار رہا تھا تو لگ گیا اس کو, آدمی آ گیا بھائی, ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہوئے نا, جان بوجھ کر نہیں, وہ جا رہا تھا بیچ میں آدمی آ گیا, غلطی سے جو ہے ٹائر کے نیچے آ گیا, مر گیا آدمی, تو اس نے جان بوجھ کر مار دیا یا غلطی سے؟ غلطی الگ ہے, یہاں کیا جان بوجھ کر, یعنی اس کو یعنی آپ نے ارادہ کیا, نعوذ باللہ من ذالک, اور اس کو قتل کر دیا, اس کو مار دیا, اس کی جان لے لی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فجزاؤہ جہنم, اس کا بدلہ جہنم ہے, خالدن فیہا, ہمیشہ وہ اس میں رہے گا. وغضب اللہ علیہ, ایک تو جہنم ہے ہمیشہ رہے گا, اور سنیے, غضب اللہ علیہ, اللہ اس پر غصہ ہوگا, ولعنہ, اور اللہ کی لعنت اس پر پڑے گی, وعد له عذابا عظیما, اور اللہ نے اس کے لیے بڑا عذاب تیار کیا. چار چار چیزیں ذکر کی گئی, کتنی خطرناک چیز ہے کسی کا قتل کرنا. چار وعیدیں سنائی گئی ہیں اس آیت میں, نمبر ایک جہنم, نمبر دو اللہ کا غضب اس پر ہوگا, نمبر تین اللہ کی لعنت اس پر ہوگی, نمبر چار اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کیا ہے اللہ نے. لہذا اپنے آپ کو بچائیں, غصے میں آ کر کسی کا قتل نہ کیا جائے, قتل بہت بری چیز ہے. اسی لیے آپ پوری دنیا میں دیکھیں, پوری انسانیت کی نظر میں قتل جرم ہے کہ نہیں؟ اور اسلام نے بہت پہلے اس جرم کے متعلق بیان کر دیا کہ یہ جرم ہے, اور ایسے جرم کرنے والے کے لیے چار وعیدیں قرآن میں سنائی گئیں, کیونکہ اسلام امن کا پیغام لے کر دنیا میں آیا, قتل و غارت گری, فتنہ و فساد پھیلانے نہیں. اسی لیے اسلام نے یہ کہا کہ ایسے کام کرنے والوں کو وعیدیں سنائی گئیں, ایسے کام کرنے والے یعنی لوگوں کی جان لینے والے, لوگوں کو مارنے والا, اس کی سزا جہنم کی آگ ہے. اللہ تعالیٰ غصہ ہوتا ہے اس پر, اللہ کی لعنت اس پر پڑتی ہے, اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کیا گیا. چار چار وعیدیں سنائی گئی, کیوں؟ کیونکہ اسلام قتل کی دعوت نہیں دیتا ہے, اسلام قاتل نہیں پیدا کرتا ہے, اسلام امن والے لوگوں کو پیدا کرتا ہے. اسلام کی تعلیمات پر اگر عمل کریں, پوری دنیا میں پیس ہوگا, جس کی پوری دنیا کو ضرورت ہے آج. پیس فل لائف, امن و امان, شانتی کی زندگی. اسلام شانتی کی تعلیم دیتا ہے, قتل و غارت گری کی تعلیم نہیں دیتا ہے, بلکہ مذمت کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے دوسری آیت میں, سنیے اور ایک آیت, من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا, جو کسی ایک کا ناحق خون بہاتا ہے, کسی ایک انسان کو قتل کرتا ہے, تو اس نے ساری انسانیت کو ختم کر دیا. کیسی آیت ہے؟ تو اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ اسلام میں یہ بہت بڑا جرم ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کیا فرمایا اس کو؟ بڑے بڑے ہلاک کرنے والے گناہوں میں سے یہ بھی ہے کہ کسی کی جان لی جائے. کتنے ہو گئے؟ تین. تین کوئی بتاؤ, آؤ انعام لے کے جاؤ. بسم اللہ, اٹھو بھائی. قتل نہیں کرنا بڑا گناہ ہے, قتل کرنا بڑا گناہ ہے. آئیے ان سی انگلش. چلیے اس کے بعد آگے مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے, وہ اکل مال یتیم, یتیم کا مال کھانا, یتیم کا مال کھانا. یتیم کس کو کہتے ہیں؟
बच्चे के, वो बच्चा जिसके वालिद का इंतकाल हो गया, मालूम यतीम बच्चा या यतीम बच्ची, ठीक है। यतीमों का बड़ा ख्याल इस्लाम ने किया है अल्लाह, तो उससे इस अभी जो आयतें मैं बताऊंगा आपको उससे मालूम होता है कि यतीमों का कितना ख्याल किया गया है, क्योंकि यतीम बेसहारा होता है, बच्चा है, वालिद का क्या हो गया, इंतकाल हो गया। अब जो वालिद का इंतकाल हो गया, वो वालिद पैसे छोड़ के गया होगा, देखिए गौर कीजिए, हाँ बच्चे के लिए कमा रहा था, वो पैसे थे, प्रॉपर्टी थी, जायदाद थी, मर गया, वालिद का इंतकाल हो गया, बच्चे यतीम हो गए। अब क्या करें, या तो चाचा, या तो ताया, या तो पड़ोसी, या तो दोस्त, या तो रिश्तेदार, माल, बच्चे हैं, बच्चों को क्या मालूम इनकी प्रॉपर्टी अब्बा की कहां कहां है, अपने नाम पर कर लिया, सब बड़ा गेम खेला जाता है इसके पीछे। इस्लाम ने कहा ये उन सात हलाक करने वाले गुनाहों में से जिससे इंसान की हलाकत हो जाती है, जिससे जिनसे बचने के लिए नबी सल्लम ने ताकीद फरमाई है इस हदीस शरीफ जो बुखारी मुस्लिम की हदीस मैंने पेश की, सात हलाक करने वाले, यतीम का माल नहीं खाना, बल्कि एक तो यतीम का माल खाने की हुरमत है इस्लाम में, दूसरी तरफ यतीम का ख्याल करने की ताकीद की गई, पैसे मत खाओ, उसकी तरबियत करो, उसका ख्याल करो, अजर मिलेगा, उसकी कफालत करो, मेरे साथ जन्नत में होंगे, नबी सल्लम ने हदीस में फरमाया। यह है इस्लाम मेरे भाई, जिस इस्लाम की पूरी दुनिया को जरूरत है, लेकिन कहां हैं आप लोग, पूरा यूरोप इस इस्लाम का भूखा है, प्यासा है, पूरी दुनिया इस इस्लाम की प्यासी है, लेकिन कोई बताए कि इस्लाम है क्या, इसको बदनाम कर दिया गया कि ये दहशतगर्द, ये टेररिज्म फैलाने वाला मजहब, ये कत्ल व गारतगिरी फैलाने वाला मजहब, ये फितना व फसाद फैलाने वाला मजहब, और करते हैं हरकतें ऐसी, करते हैं खिलाफत खिलाफत, मर मर, कहां से आ गए भाई, जान ले रहे, कत्ल कर रहे, बैत करो हाथ पे, अबू बकर बगदादी इसकी टीम, ये इस्लाम है कत्ल करना लोगों का, ये खिलाफत है, ये हमारे बच्चों में जज्बा आ गया सुनकर बैठकर, इल्म की कमी, उलमा से दूरी, बोल के गया था ना यहां मैं आपके शहर में पिछले साल, अलसर, वाह अलसर कह रहा हूं, क्या हो छत्ता बाजार और छेलापुरा की मस्जिद में, बोला बोल के गया था, यहां भी बोला वहां भी बोला, क्या ये इस्लाम है, हमारे लोग बदनाम करते इस्लाम को, नौज बिल्ला हरकतें करते हैं ऐसे, इस्लाम बरी है, इस्लाम फितना और फसाद फैलाने नहीं आया, इस्लाम अमन व अमान के लिए आया है, पढ़ी आयतें पढ़ी हदीसें, देखिए इस्लाम कह रहा है यतीम का माल मत खाओ, इस्लाम कह रहा है जादू मत करो, इस्लाम कह रहा है शिर्क मत करो, इस्लाम किसी की जान नहीं लेना, इस्लाम कह रहा है किसी औरत को मत मारना, इस्लाम कह रहा बूढ़े पर हाथ मत उठाना, अगर कोई अपनी अपनी इबादत खाने में इबादत कर रहा है उसको कुछ मत करना, छेड़ना नहीं उसको, इस्लाम कितना प्यारा मजहब, और माफ कर दो कोई गलतियां करे तो, मुआशरे को सालेह बनाने के लिए, सोसाइटी को पाक करने के लिए आया, ये इस्लामी तालीमात एक तरफ है और मुसलमानों का अमल एक तरफ है, क्या अच्छी बात होती कि हमारे मुसलमान भाई इस इस्लामी तालीमात पर अमल करें, क्या अच्छी बात होती कि असल इस्लाम, द प्योरिटी ऑफ इस्लाम, द रियलिटी ऑफ इस्लाम दुनिया को बताते, दिस इज अवर मजहब, दिस इज अवर इस्लाम, देखो ये है, देखो ये है, देखो ये है, देखो ये है, वल्लाह ही जरूरत है, जरूरत है दुनिया को, पूरे दुनिया को बताने की कि ये हमारा सच्चा मजहब है इस्लाम, देखो इसमें ये तालीम है, आप फॉलोअर्स को मत देखें, उसकी गलतियों को मत देखें, रीड द इस्लाम, सी द इस्लाम, ठीक है, इस्लाम को देखो क्या कहता है इस्लाम, कुरान में क्या है, हदीस में क्या है। चलिए, तो ये बहुत बड़ा जुर्म है कि यतीम का माल खाया जाए, कितना बड़ा जुर्म है ये, कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, सुनिए, इन्नल्लज़ीन याकुलून अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा, दर्स इधर हो रहा, उधर नहीं, यहां है ना दर्स, इधर देखो फिर, इन्नल्लज़ीन याकुलून अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा वसयस्लून सईरा, अल्लाह फरमाता है जो लोग यतीम का माल यतीमों पर जुल्म करते हुए खाते हैं, जो लोग यतीमों का माल खाते हैं उन पर जुल्म करते हुए, वो लोग माल नहीं खा रहे हैं, अपने पेट में आग को भर रहे हैं, अनकरीब वो जहन्नम की आग में दाखिल हो जाएंगे, अनकरीब वो दोजख में दाखिल हो जाएंगे, कैसी डरने वाली आग खा रहे, बोल रहा अल्लाह पैसे खा रहे आप, और जहन्नम में जाना है, अल्लाह बचाए, जाना है जहन्नम में किसी को,
फिर यतीम का माल नहीं खाना, अगर खाए तो वापस कर दो। अगर मेरी बात सुनने वालों में से कोई खाए हुए हैं पूरा वापस कर दो, मालूम है ना कितने लाख खाए, कितने हजार हड़प किए, कितनी जमीन, पूरी वापस कर दो मरने से पहले, अगर हैं तो, नहीं है तो अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं है तो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने फरमाया वला तकरबू माल यतीम इल्ला बिल्लती है अहसन, यतीम के माल के करीब मत जाओ इल्ला ये कि अच्छी नीयत से, जैसे उसको लेकर तिजारत में लगाना पैसा उसका ताकि प्रॉफिट हो, यतीम बच्चे जब बड़े हो जाएंगे उनको फायदा हो सके उस माल का, इस गर्ज के लिए अगर आप यतीम के माल को लेते हैं और उससे जो है उसको इन्वेस्ट करते हैं, बिजनेस में लगाते हैं ताकि बच्चों का जो 1 लाख रुपया है यतीम का ये कल जाके 10 लाख रुपया हो जाए और यतीमों को फायदा हो जाए, इसकी इजाजत इस्लाम ने दी। लेकिन बुरी नीयत लेकर उसको खाने के लिए, हड़प करने के लिए, अपने पेटों अपनी जेबों को भरने के लिए, अपने मकासिद बातिला को हासिल करने के लिए आप जाते हैं तो फिर जहन्नम की वईदें सुनाई गई, लिहाजा बहुत बड़ा जुर्म है, अल्लाह ताला हम सबको इससे बचा के रखे। और उसके बरखिलाफ मैंने कहा ना, ये तो यहां बताया जा रहा है यतीम के मुतालिक जो तालीमात आई अगर आप पढ़ेंगे तो मालूम होता है कि इस्लाम ने कितना ख्याल यतीम बच्चों का किया। कितने हो गए? 4। पांचवा वा अकुलुर रिबा, सूद खाना, पैसा होना बस हलाल से आए या हराम से आए, सूद बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह ताला फरमाता है वा अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, अल्लाह ने तिजारत को हलाल कर दिया और सूद को हराम। सूद, मिट्टी, फाइनेंस, क्या क्या नाम है उसका, ठीक है, खजूर के बदले खजूर, क्या हदीस है, सोने के बदले सोना, चांदी के बदले चांदी, खजूर के बदले खजूर, पनीर के बदले पनीर, बराबर बराबर, ज्यादा लिया तो सूद, 1 किलो सोना दिए 1.5 किलो सोना लिए, सूद, पैसे पैसे बराबर बराबर, 10 रुपये देना 10 रुपये लेना, मैं 100 रुपये दे दूँ 110 रुपये देना मेरे को बाद में, मैं आपको जरूरत है 100 रुपये दे रहा हूँ, बाद में 110 देना, 10 रुपये सूद, मैं 1 किलो चावल देता हूँ 1.5 किलो चावल देना मेरे को एक्स्ट्रा जो हो जाता है सूद, चांदी चांदी बराबर बराबर, हदीस में फरमाया सलाम ने सोना चांदी वगैरह का जिक्र किया चीज़ों का, बराबर बराबर लो, जो ज़्यादा लेगा या ज़्यादा तलब करेगा वो सूद है। इसी तरीके से एक और एक हदीस में सलाम फरमाया कुल्लु कर्दिन जर्रा नफ़अन फहु ऐनुर रिबा, हर वो कर्द जो फायदा ही लेकर आता है वो असल सूद है। सूद की अपनी जगह लंबी फहरिस्त है, इसको मालूम करना कैसे सूद होता है, किस किस शक्ल में होता है, अल्लाह से डरना, अपनी जिंदगियों को सूद खाने से बचाना बहुत बड़ा जुर्म है। नबी अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है यमहकुल्लाहु रिबा व युरबिस सदकात, अल्लाह ताला सूद को घटाता है और तिजारत को बढ़ाता है। सूद जो है खून चूसना होता है लोगों का, जो यहूदियों ने यहूद करते थे सूद, लोगों को सूद देते थे लोगों से, वही चीज आज चल रही है। इससे मुसलमान अपने आप को बचाए। नबी अलैहिस्सलाम की बहुत ज्यादा हदीसें वही, उसमें से एक हदीस तो यह है, और एक हदीस वो सुना दूं शायद के शर्म आ जाए सूद खाने वालों, वो तो हदीस सुना नहीं, सूद के दर्जात है ना, उसमें कमतर दर्जा अपनी अम्मी के साथ बुराई करना है। आदमी बोलते हुए भी शर्म आती है, सोचते हुए भी शर्म आती है, तो अगर कोई कर ले ये हरकत तो अम्मी के साथ, अपनी माँ के साथ बदकारी करना, ये कमतर दर्जा है सूद का। कैसा खाता बोलो, ये सुनने के बाद भी खाता आदमी, गीरत मर चुकी है, पैसा पैसा, क्योंकि सूद पर पैसा आता है ना, खूब डालो आएगा। क्या करना भाई, परेशान है वो, तो कुछ भी परेशानी है, बेकार की बातें नहीं करना, हराम है। क्या तिजारत में लगाओ, इन्वेस्ट करो, कुछ भी करो। जैसे मैं बताया था ना इससे पहले, सीधे हाथ से पीना, कैसे पीना आपको मालूम है, बताया था ना मैं, वैसे कुछ भी करो, सूद से अपने आप को बचाओ, वरना क्या होगा, अल्लाह क्या यम हक, अल्लाह घटाता है सूद को, जिंदगियां बर्बाद हो जाती हैं उससे, कैसे कैसे पैसा तबाह हो जाता है अंदाजा नहीं लगता इंसान। वो यूरोबिस सदकात, सदका करो, सदके पर इस्लाम ने उभारा, सदका करने से पैसे में बरकत होती है, शैतान कहने मेरा पैसा, सूद आते रहता है, पैसा खर्च करो भाई, पैसा है ना, क्या साहबा मालदार नहीं थे, फिर सूद से कैसे बचे वो लोग, आज बोलते नहीं भाई नहीं बच सकते, देखो भाई आज नहीं बच सकते दुनिया में, आज झूठ नहीं, आज तिजारत में झूठ बोलना पड़ता साहब, बगैर झूठ के तिजारत नहीं होती, गलत साहब, बगैर झूठ के तिजारत होती साहब, आप गलत बोल रहे साहब, आप झूठ बोल रहे साहब, अरे भाई सूद खाना पड़ता आज की दुनिया में रहना है तो भाई, गलत साहब, झूठे हैं आप, झूठ बोल रहे आप, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसको हराम करार दिया है। सहाबा जिंदगी गुजारे बगैर सूद के, सहाबा मालदार थे बगैर सूद के, सहाबा ने तिजारत की और बगैर सूद के, सहाबा बगैर झूठ के तिजारत किए,
सहाबा ईमानदारी किए, तिजारत किए। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद रखिए, बड़ी प्यारी हदीस है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्ताजिर सदो युबअथु मअ अल अंबिया यौम अल कियामा औ कमा कलसो, जो सच्चा ताजिर होता है वो कयामत के दिन अंबिया के साथ उठाया जाएगा। ताजिर वो है, सच्चा ताजिर कहां है? देखो झूठ बोलता ही नहीं तिजारत, बगैर झूठ के नहीं चलता कारोबार। कौन बोला भाई, कैसे कहां की बातें बेकार की? शैतान जो है इस तरीके से वसवसे डालता है और बेकार। असल खुद जैसे मैं कोई गलत काम करूं तो मैं अब आपको प्रूफ करूंगा कि मैं जो गलत कर रहा हूं मजबूरी है, सारी दुनिया करती है भाई। ये नहीं कि मुझे इस बात की फिक्र हो कि मैं गलत कर रहा हूं उसको मैं छोड़ दूं, अल्लाह से डरूं और मैं सही काम करूं, आपकी नसीहत को कबूल कर लूं। नहीं, उल्टा जो है अपनी गलती को साबित करने की हर मुमकिन कोशिश करता है आदमी। इसलिए सूद के बगैर कौन है भाई, बताओ कहां है? सब लेते, पढ़े लिखे भी लेते, मौलविया भी लेते, उलमा भी लेते, उलमा भी लेते, सब झूठ है, झूठ पे झूठ बोलते जाता है। इसको पकड़ के लाना, कहां है? ये देखो इन्हों सूद नहीं लेते, देखो इन्हों सूद नहीं लेते, देखो इन्हों सूद नहीं लेते, ये क्या खा रहे हैं, ये क्या पी रहे हैं? आओ, बहुत सारे मुसलमान ईमान ताजिर वालों तुजार बिजनेसमैन को आपको बताया जाएगा, ये बिजनेसमैन है, ये बिजनेस है, बगैर सूद के इनका बिजनेस चलता है। देखिए इनका बगैर सूद के चलता है, इनका बगैर सूद के चलता है। क्या मतलब? इंसान अल्लाह से डरे, अल्लाह ताला रास्ते निकालता है उसके, बशर्ते कि इस बात की फिक्र, मुझे एक बात की फिक्र है कि मुझे ये नहीं पीना है, बस खत्म, मैं नहीं पीऊंगा, मुझे सूद नहीं लेना है, नहीं लूंगा। लेने के लिए बहाना, मेरी नीयत है लेना है, अब लेने के लिए रास्ते। उलमा फतवा दिए भी बात फतवे है भाई, मजबूरी में बात चीजें हलाल हो जाती भाई। अल्लाह ताला 70 माओं से ज्यादा रहम करता भाई, इधर उधर से ला रहा हूं अपनी चीजों, गलत है। आखिर अल्लाह से डरो या आखिर खत्म। इंसान अगर दिल में करे मैं नहीं लूंगा सूद, अल्लाह ताला रास्ते है, मौजूद है, बच सकता है। क्या नहीं बचे? कोई भी ऐसा नहीं है अब ये मस्जिद में जितने लोग बैठे हैं सब सूद खाते हैं, कैसी बात है भाई? मैं जिंदगी गुजार रहा हूं बगैर सूद के, देखे यहां होंगे बहुत से हमारे भाई, सब अक्सर होंगे इंशाल्लाह, नहीं खाते। अल्लाह जजाय खैर दे, हमारे वाले साहब कभी सूद नहीं लिए, बैठे हुए हैं तो शिवरा ना सूद खिलाए, घर में लाए सूद का पैसा, बहुत रास्ते बताए लोग लेकिन नहीं खिलाए। दाल खाए लेकिन हलाल की खाए, मुर्गी भी खाए हलाल की खाए, आज मंदी खा के आने हलाल चलो। तो बोलने का मतलब आदमी अल्लाह से डरे तो सूद से बच सकता है, बच सकता, बेकार की बातें हैं वो सूद, चलिए अल्लाह बचा के रखे बस। इसने जो है बेड़ा कर करके रख दिया है। देखिए तबरानी की हदीस अभी बताया, देखिए हदीस सुनिए, उस हदीस को और वजाहत है, एक दूसरी रिवायत में और वजाहत है उसकी, बल्कि दो हदीसें सुनिए। लानल्लाहु आकिल अर्रिबा व मुकिला, रवाहु मुस्लिम, सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह की लानत है सूद खाने वाले पर, सूद खिलाने वाले पर। एक दूसरी हदीस जो तबरानी की सही सनद से हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अर्रिबा इत्नान व सबऊना बाबा, सूद के 72 कितने, इत्नान व सबऊन 72, 72 बोलते ना, 72 दरवाजे हैं सूद के, उनमें सबसे अदना दरवाजा आदमी अपनी मां के पास आए, अपनी मां के साथ जिना करे, कितनी खतम डराने वाली हदीस है, फिर भी आदमी सूद खाता। और अल्लाह ने कुरान में क्या, या सूद खाना छोड़ो या फअदनु बिहर्बि मिन अल्लाह व रसूलि, अल्लाह और उसके रसूल के साथ ऐलान जंग करो, जंग का ऐलान करो, आओ लड़ने के लिए। कितनी खतरनाक बात है, नहीं फिर भी इंसान सूद खाता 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 चले गए, कहां है वो, सूद लेते थे ना, चले गए खत्म, इंतकाल हो गया, मर गए खबर में, अब क्या जवाब दे रहे? सूद खाए, मजबूरी, फरिश्ते को बोल रहे मजबूरी, सॉरी मजबूरी, कुछ भी नहीं चलता हूं, 70 माह कुछ भी, कहां है कौन सी हदीस में 70 माह से ज्यादा रहम करने वाला? अल्लाह ने हराम किया हराम, तिजारत हलाल थी, तिजारत करना था, पैसा ज्यादा किया, हिरस और ख्वाहिश, सूद के रस्ते से पैसा ज्यादा आता तो उससे ज्यादा पैसा लेने की ख्वाहिश, बस यही चीज इंसान को तबाह और बर्बाद कर रही। अल्लाह बचा करेगी, कितने हो गए जी? 5 बोलते हैं, इनाम ले लीजिए, चलिए बोलो बेटा। कदर कतल, कदर कतल मर्डर, हाँ हो गए। वाह रिबा, क्या रिबा मतलब, रिबा बोले तो सूद, हाँ बैठिए साख अल्लाह खैर। इसके बाद वत्तवल्ली यौम ज़ह, मैदान जंग में पीठ फेर के जाना, बुजदिली का इजहार करना, मैदान जंग है ठीक है, इस्लाम और कुफर की जंग हो रही है, वहां पर जो है बजाय शुजात के, जो कि मोमिन की सिफत होती है इस्लामी अखलाक में से है, जो हमने पढ़ा, उल्टा क्या कर रहे, बुजदिली दिखाकर पीठ पीछे भाग रहे, इसको भी जो है वो कहा गया क्या,
سات ہلاک کرنے والی چیزوں میں شمار کیا گیا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَمَن يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبْرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ أَوْ مُتَحَيِّزًا إِلَى فِئَةٍ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. اگر کوئی پیٹ پیچھے جا رہا ہے لیکن اس لیے نہیں جا رہا ہے کہ جو ہے کوئی اور طریق دوسرے راستے سے آ کے جو ہے وہ لڑے, یا جو ہے اپنی جماعت سے جا کے مل کر آ کر لڑے, ایسی کوئی غرض سے نہیں بلکہ ڈر بزدلی دکھا کر, ٹھیک ہے, میدان کو چھوڑ کر بھاگ رہا ہے پیٹ دکھا کر میدان سے, تو اس نے جو ہے اللہ کے غضب کو پا لیا, مطلب اللہ کا غضب اس پر ہوگا اور اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے. وبئس المصیر, اور کیا ہی برا ٹھکانہ ہے. لہٰذا یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے, اس سے بچنا چاہیے. چلیے اسی طریقے سے کتنے ہوں گے, چھ نا, ساتواں ذرا غور سے سنیے. فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات, اور بھولی بھالی ایمان والی پاک دامن, تین صفت ہے, پاک دامن یعنی شریف نیک, اور بھولی اور مومن, عورت پر الزام لگانا, لڑکی ہو یا عورت پر الزام لگانا, کس چیز کا الزام لگانا, برائی کا, برائی کا الزام لگانا, یہ کتنا عام ہے معاشرے میں. بچیوں کو بدنام کیا جاتا ہے, عورتوں کو بدنام کیا جاتا ہے, کس بنیاد پر, شکوک کی بنیاد پر, سمجھتے شکوک, شک کی وجہ سے, بس میں وہاں دیکھا بھائی انہوں وہاں سے نکلے تھے, وہ گھر میں سے مال لگ گئے تھے, وہاں ہم ملنے لگا دیتا, بچی کو دیکھا آٹو میں جا رہی تھی رات میں 10 بجے, ارے ہمارے محلے کی بچی ہے, نہیں وہ کون, ارے وہ میاں صاحب کی بیٹی, اچھا وہاں آٹو میں 10 بجے دیکھا, کدھر, لنگر ہاؤس کی طرف گئی, ادھر مہدی بڑھنے کی طرف گئی, کہیں ہو گئی معلوم, آپ کو بول کے جانا بھیا میں جا کے آتی ہوں, لگا دیا الزام اس پر, بدنام کر دیا, ارے سنا ابھی نے اتنا بولتا, انہیں بتا بھائی چکر ہے کہتے بچی کا, کہے گا چکر, چکر تمہارے سر میں آنا چاہیے کہ بیچاری کو جو ہے بدنام کر رہے ہیں اس کو. شکوک کی بنیاد پر, ڈاؤٹس کی بنیاد پر مسلم بچیوں کو, مسلم عورتوں کو بدنام کیا جاتا ہے, ایسے بدنام کرنے والی, الزام لگانا ہے, یہ شریعت نے سزا مقرر کی ہے, یا تو گواہ پیش کرو ورنہ کوڑے کھاؤ, یا تو شریعت نے کیا کہا گواہ پیش کرو, چار گواہ, اگر کسی نے کہا برائی زنا کا چار گواہ ہونا, آنکھوں سے دیکھنا انٹر کورس کرتے ہوئے, برائی کرتے ہوئے, یہ نہیں چلے گئے تھے خالی ایک جگہ, نہیں, چار گواہ ہونا, ورنہ جو بول رہا اس پر کوڑے مارنا, اسلام سزا ہے, کیونکہ عزت ہے, عزت انسان کی, عزت سے کھیلنا نہیں ہے کسی کی, کس بیس پر اس لڑکی پر یا اس عورت پر الزام لگایا جا رہا ہے, کیا دیکھا آپ نے, صرف اندازوں پر تو جو ہے کسی کی عزت سے نہیں کھیلا جا سکتا ہے. شریعت نے عیب, اگر کسی کا عیب معلوم ہو تو ستر پوشی کرنے کا حکم دیا ہے, معاشرہ خراب ہو گیا ہے اس میں نعوذ باللہ من ذالک. اب دیکھیں کتنی بچیوں کو بدنام کیا جاتا ہے, کتنی عورتوں کو بدنام کیا جاتا ہے, تحقیق کرے تو پتا چلتا ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے, اور اس میں اللہ معاف فرمائے سب ہیں بھائی انوالو, اللہ معاف فرمائے, سب سے مراد اکثر لوگ ہیں اس میں انوالو. شادی میں دیکھا گیا, ساس نے بہو کو دیکھا کہ کسی آدمی سے بات کر رہی تھی, بیٹے کو ملا دیا اس میں مرچی مسالہ لگا کے, تمہاری بیوی کو پتا نہیں اس کے کرتوت ایسے ہیں وہ ہیں پتا نہیں کیا کیا, وہاں سے وہ آیا اس نے طلاق دے دی, دو گھر اجڑ گئے, دو زندگیاں تباہ ہو گئی, بعد میں تحقیق کرنے کے بعد پتا چلا ایک مجبوری کی وجہ سے اس نے بات کی تھی اس آدمی سے. چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دیکھ کر الزام لگایا جاتا ہے, الزام نہیں لگانا ہے, قذف اس کو کہتے ہیں, تہمت لگانا, یہ بہت بڑا گناہ ہے, سات ہلاک کرنے والے گناہوں میں سے ہیں. اور اگر پروف ثابت نہ کیا جائے تو اسی صورت میں جو ہے اس پر حد قائم کی جائے گی, جیسے کہ اس سلسلے میں بہت ساری حدیثیں ہیں اور بہت سارے واقعات موجود ہیں. جیسے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں ایک انسان نے ایک عورت پر الزام لگایا تھا بدکاری کا, زنا کا, گواہ تین لے کر آیا تھا اور تینوں نے آنکھوں سے دیکھا تھا زنا کرتے ہوئے, چوتھا گواہ, کیونکہ اللہ نے قرآن میں چار گواہ کہا, چوتھا گواہ ثابت نہیں ہوا, ان تینوں کو کوڑے مارے گئے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت کا واقعہ, کیونکہ اللہ کا حکم کیا ہے چار گواہ ہونا, چار جھوٹ نہیں بولتے, تین مل کے کسی عورت کو پلاننگ کر کے بدنام کر سکتے ہیں, شریعت ہے, اللہ کا دین ہے یہ, نہیں ایسا بھی ہو سکتا نا 10 لوگ آمی بلکہ نہیں آنا, پہلے کام بہت کرنا ہے, سمجھ رہا مسئلہ, اللہ کا حکم ہے اربع شہادات, چار گواہ ہونا, یہ شریعت ہے, یہ دین ہے, یہ اسلام ہے. عشان کی نماز چار رکعت کیوں پڑھنا, پانچ بھی پڑھ سکتے نا, ہو سکتا نہیں, اللہ کا دین چار, چار گواہ لانا,
वरना जो है कोड़े बरसाए जाएंगे उस इंसान पर जिसने इल्जाम लगाया। लिहाजा अपने आप को बचाइए, लड़कियों और बच्चियों, मुसलमान और मोमिन मुसलमान औरतों पर इल्जाम लगाने से अपने आप को बचाइए। आपने देखा, क्या देखा, क्यों देखा, उसकी एक इज्जत है मुआशरे में, ऐसे बदनाम किया जाता है नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। इज्जत बहुत बड़ी चीज है मुसलमान की, उसकी कदर है। नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, अच्छा ये चीज कहां से शुरू होती मैं बताऊं आपको, सूरह हुजरात की तफसीर पढ़ना, उसमें पूरी चीजें आती हैं। पहली चीज क्या होती मालूम, बदजनी। क्या होती? बदजनी से इस्लाम ने मना किया, बुरा गुमान करना किसी के बारे में। देखें, अरे इस वास्ते जा रहे होंगे वहां, आपको कैसे मालूम इस वास्ते जा रहे हैं, कोई और चीज सोचिए, अच्छी चीज सोचिए। पहला काम क्या करते मालूम है, बदगुमानी। क्या है बदगुमानी? वो है ना, क्या है, आयते हैं ना वो सूरह हुजरात की, हाफिज है कोई, इय्याकुम वद्दन फइन द्दन, नहीं वो तो हदीस है, दन के मुतालिक है ना वो, वला यगतब बादुकुम बादा से पहले वाली आयत भाई, वला यगतब बादुकुम बादा अयुहिब्बु अहदुकुम अय्याकुल लहम अखीही मैतन फकरहतुम, इससे पहले वाली आयत, उसमें आप देखिए, बहरहाल जन से मना, जन बदगुमानी जी, हाँ इजतनिबू कथीरा मिन अद्दन। हाँ देखिए, जबरदस्त बैठे, जबरदस्त, इनको इनाम देना, आप भी एक इनाम ले लो आके दर्श के बाद, आप दोनों मिलना वितर के बाद। क्या है, अल्लाह ताला फरमाता है इजतनिबू, या हाँ वो है ना, इजतनिबू कथीरा मिन अद्दन इन बाद अद्दन इस्म, उसके बाद वला वला फला तजस्सु वला यगतब बादुकुम बादा, ये तीन चीजों पर गौर कीजिए आप। पहली चीज क्या मना किया गया है, बदगुमानी। तुम ए ईमान वालों बहुत ज्यादा बदगुमानी से अपने आप को बचाओ, इसलिए कि थोड़ा बाज गुमान गुनाह है, यानी बुरा ख्याल नहीं करना किसी लड़की को देखे जाते हुए, किसी औरत को किसी बात करते हुए, तो बदगुमानी नहीं पैदा करना। ये तो यहां औरतों के, मुसलमान मर्दों के बारे में कर सकते हैं, किसी कारी इमाम साहब खतीब साहब आलिम या उस्ताद या कहें कोई रिश्तेदार कोई मुसलमान भाई, उसको कुछ बोलते हुए सुने, कुछ कहीं जाते हुए देखे तो गलत ख्याल करेंगे उसके बारे में हम, नहीं बदगुमानी नहीं करना नंबर एक। उसके बाद वला तजस्सु जासूसी मत करो, और वला यगतब बादुकुम बादा एक दूसरे की गिबत मत करो। ये तीन चीजों पर गौर कीजिए, फर्स्ट चीज अगर नहीं होगी तो दो चीजें भी नहीं होगी, फर्स्ट चीज होगी तो सेकंड भी होगी थर्ड भी होगी। पहली चीज बदगुमानी। देखे बच्ची ऑटो में गई, देखो मैं मिसाल देता हूं, एक बच्ची ऑटो में गई, पहले गुमान, अरे कहां जा रही होंगी, इन्हें जरूर किसी बच्चे से मिलने जा रही होंगी, ट्र निकलता हूं। अब जासूसी उसके पीछे, गाड़ी स्टार्ट करके उसके पीछे पीछे जाता, कहां जा रही बोल के जासूसी करता, छुप छुप के देखता उसको, जासूसी मत करो। उसके बाद देखता आके जो है गीबत करता उसकी, अरे वो मियां साहब की बच्ची, वो फारूक साहब की बेटी, सुनो बैठो, अरे क्या हुआ क्या हुआ, सुना तुम्हें, रात में 10 बजे ऑटो मिल गई, मैं पीछे गया, वहां गई थी, उधर गई थी, गली में कहां की चले गई, उधर कहां की चले गई, नहीं हुआ, अरे ऐसा ऐसा बुराई उसकी खूब। देखिए पहले क्या किया, बुरा सोचा, उसके बाद क्या किया, जासूसी किया, उसके बाद क्या किया, गीबत किया, तीन हराम काम किया एक साथ, फिर उसके बाद इल्जाम भी लगा देता उसमें, जब गीबत होने के बाद क्या होता, इल्जाम। लिहाजा फर्स्ट चीज ही ना हो तुम्हारे पास, क्या जो जड़ है चीज की, शुरुआत जहां बदगुमानी से अपने आप को बचाना। इसी तरीके से और भी बहुत सारे गुनाह हैं, जैसा कि मुसनफ रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, वह मिनहा, और बड़े, ये तो सात गुना हो गए यहां पर, उसके अलावा और बड़े बड़े गुनाह जिनसे इंसान को चाहिए कि वह बचे, नंबर उसमें यह भी है, हुकूकुल वालिदैन, माँ बाप की नाफरमानी करना। मालूम नाफरमानी मतलब, जो बोले वो नहीं करना, पानी लाओ नहीं लाता, टमाटे लेके आओ अम्मी बोले नहीं, फिर काम है मैं जा रहा हूं, इसको बोलते हुकूक नाफरमानी, यानी जो हुक्म दिया जा रहा है उसमें अल्लाह की नाफरमानी नहीं हो रही है, तो हम क्या करते हैं, मां बाप के उस हुक्म पर अमल, ये मत करो बेटे, ये मत करो बेटी करते, इसको बोलते हैं हुकूक। ये भी बड़े बड़े गुनाहों में से है, और इस सिलसिले में बहुत बड़ी हदीसें हैं, जैसे कि हाकिम की एक रिवायत आई है, ला यदखुलुल जन्नत आक, मां बाप का नाफरमान जन्नत में दाखिल नहीं होता है, ठीक है, वला मन्नान, और भी बाज लोगों के बारे में बयान किया, लेकिन मौजू से मुताल ये चीज है। इसी तरीके से कतीअतुर रहम, रिश्तों को काटने वाला, इसका भी जिक्र हो चुका है इससे पहले, रिश्ते तोड़ने वाला, रिश्तों को खत्म करने वाला, ये भी बहुत बड़ा गुनाह है, इंसान इससे अपने आप को बचाए। शहादत जूर, झूठी गवाही देना, आपको मालूम है जमीन नहीं है, बोले अब दोस्त है, दोस्त दोस्त के बुरे वक्त में काम आता, चलो हाँ जब साहब हाजी साहब मेरे को मालूम है, इनुश खरीदे सोए, मालूम है खरीदे ही नहीं जमीन, झूठ बोल दिया, झूठी गवाही दिया इस बात की कि ये इसका मालिक है या ये चीज इसकी है वगैरह वगैरह। वल ईमान अल काज़िबा, झूठी कस्में, अल्लाह बचा के रखे। एक होती झूठी बात, एक होती झूठी गवाही, एक होती झूठी
कसम, मालूम है उसको कसम खा रहा है, झूठी कसम, कसम खा के बताओ अल्लाह की कसम ऐसी छुआ, डाल दिया गुस्से में झूठी कसम, यह भी बहुत बड़ा गुनाह है, अल्लाह बचा के रखे। इसी तरीके से इदा उल जार, पड़ोसी को तकलीफ देना, इस सिलसिले में बातें हो चुकी हैं ना इससे पहले, तो यह भी बहुत बड़ा गुनाह है। वह जुल्म उन्नास फिर दिमा वल अमवाल वल आराद, लोगों के लोगों पर जुल्म करना कि उनका खून बहाना, किसी की नाक फोड़ दिए, किसी के दांत तोड़ दिए खून निकल रहा, किसी की जान ले लिए, किसी के हाथ पैर तोड़ दिए, जुल्म, यह भी बहुत बड़ा गुनाह है। अज़्ज़ुल्म ज़ुलुमातुन यौमल क़ियामा, अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो लोगों पर दुनिया में जुल्म करता है कल अंधेरे में होगा, क़ियामत के दिन तारीखियों में होगा, ठीक है। वल अमवाल, माल में जुल्म करना यानी माल हड़प करना, जुल्म करते जैसे यतीम का करे या लोगों का करे, देखे गरीब है जमीन देख लिया अच्छी है जमीन, चलो हटो मियाँ, जुल्म करके उसका ले लिए, ठीक है, अपना पावर यूज करके, अपने लिंक्स यूज करके क्या कर दिए, हड़प कर लिए उसकी जमीन। वल आराद, इज्जतों पर जुल्म करना, किसी को बेइज्जत करना, किसी को दलील कर देना, चाहे वो आम आदमी हो या खास आदमी हो, रिश्तेदार मुसलमान हो या रिश्तेदार ना हो, मुसलमान बादशाह हो या मुसलमान आलिम हो या मुसलमान कारी हो या मुसलमान कोई भी हो, उसकी इज्जत पर जुल्म करना, जिसको मतलब यह है उसको बेइज्जत करना, उसको दलील करना। इसी तरीके से शरबुल मुसक्कर, शराब पीना या नशा आवर चीज़ों का इस्तेमाल करना, ये भी बड़े बड़े गुनाहों में से है। अल्लाह की लानत है किस पर, शराब पीने वालों पर। मुझे बड़ा अफसोस हुआ सुनकर कि शहर में हमारे पास जो है मुसलमान शराब भी बहुत पीते हैं, मैं समझा पीते ही नहीं समझता तब कोई भी, वो हजार में एक पीता हूँ फुल है, कहते बास एरिया तो बदनाम है, कहते ये एरिया वहां तो पीने वाले मिलेंगे आपको पूरे, क्या है भाई मुसलमान शराब पीता, शराब हराम है और शराब का नुकसान पूरी दुनिया मानती है, तहकीक करने वाले डॉक्टर्स मानते हैं इसमें नुकसान है, ये खैर वो साइड में, इस्लाम ने हराम करार दिया शराब, तो शराब से बचना, और शराब के अलावा हर नशावर चीज से जैसे ड्रग्स हैं, ठीक है। मैं लास्ट ईयर सुनाए थे यहीं अनवर भाई के घर पे, किसी ने बताया था कि मुसलमान हमारे जो नौजवान हैं इनमें जो है नशावर चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा हो गया है, पेट्रोल का नशा कहते, और दो तीन चीज़ों का जिक्र किया गया था उस वक्त, पेट्रोल से नशा ले रहे बच्चे, बच्चियाँ भी सुना मैं तो, और भी बस चीज़ों से नशा ले रहे हैं, अल्लाह बचा के रखे, नशा आवर चीज़ें हराम है, इससे अपने आप को बचाइए। इसी तरीके से जुआ खेलना, मालूम ना जुआ, ओ अल्लाह बचाइए, तो बहुत खतरनाक चीज़, गीबत करना, किसी की बुराई करना पीछे, और चुगलखोरी करना, ये सब हराम चीज़ें हैं, इसकी वईदें कुरान हदीस में आई हैं, और इसी के साथ साथ और भी वो बहुत सारी चीज़ें जिसको शरीयत इस्लामिया ने मना कराया है, हराम करार दिया है। एक मुसलमान अल्लाह से डरे, इन हराम चीज़ों से अपने आप को दूर रखे, क्यों, क्योंकि ये हराम चीज़ें न सिर्फ दुनिया में इंसान को नुकसान पहुँचाने वाली हैं, आखिरत में भी नुकसान होगा इससे। कितने लोग शराब पिए, जुआ खेले और अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर दी, कितने लोग नशा किए और उसकी वजह से न सिर्फ अपनी दुनिया बर्बाद कर दी, आखिरत भी बर्बाद करें। लिहाजा मोमिन इन चीज़ों से अपने आप को बचाए, जिसके अखलाक अच्छे होते हैं, जो बाअदब बाअखलाक ईमानदार होता है, वह ऐसे गुनाहों से अपने आप को बचाता है, क्योंकि अल्लामा इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताबों में इस बात को लिखा है, गुनाहों का असर इंसान की बॉडी पर भी पड़ता है जी, गुनाहों की वजह से कैंसर आता है, गुनाहों की वजह से फेफड़े खराब हो जाते हैं, गुनाहों की वजह से जो है बहुत सारी बीमारियां आती हैं बॉडी में गुनाहों की वजह से, अल्लाह ने हराम करार दिया तो इसलिए, ये तो आखिरत में तो सजा अपनी जगह है, ठीक है, अल्लाह की नाराजगी मोल लेना अलग चीज़ है, लेकिन अपनी बॉडी में भी बहुत सारी बीमारी। अब देखिए शराब पीने वाले, सिगरेट पीने वाले, सिगरेट पीने वालों का क्या, सिगरेट बोले तो लोग मामले समझते, अरे सिगरेट कहाँ है भाई, शराब नहीं पीते हम लोग, शराब हराम है, सिगरेट हलाल है, बास हराम चीजें ऐसी हैं जिसको बोलते हैं शराब खानदान में कोई नहीं पिया, हाथ नहीं लगाया मैं आज तक, ऐसा पीते पीते बोलता, हाथ नहीं लगाया शराब को मैं, मालूम ये क्या है, सिगरेट है भाई, ये हलाल है, नहीं वो शराब है और ये सिगरेट है, सिगरेट है वो हराम है, ये क्या है हलाल, बिस्मिल्लाह बोल मस्जिद में पीते, बिस्मिल्लाह बोल के पीते, नहीं ये भी हराम वो भी हराम, उससे बचे इससे नहीं बचे, वही बारिश से भाग के परना लेकिन इसे ठहर गया भाई, भिगाने में बारिश में ये क्या कर रहा, कहां ठहरे हुए हैं आप, परना लेकिन इसे क्या हो रहा, कपड़े भिग रहे नहीं भिग रहे, फिर अजीब है कॉन्सेप्ट क्या है मालूम, मैं बताता हूं और खत्म कर रहा हूं इस बात पे, क्या है शराब बोलो तो शराब, अरे शराब बुरा होने, कल तक अच्छा था, बुरा तसव्वुर किया गया माशरे में, तो शराब गली चीज है, सिगरेट सब पीता भाई, अब कल अगर ऐसा होगा एक दो तीन साल के बाद शराब आम हो गई समझो, अल्लाह बचा के रखे,
अल्लाह महफूज रखे। मिसाल दे रहा हूं, अगर किसी सोसाइटी में किसी बस्ती में शराब आम हो गई तो वो अरे क्या है भाई पिए, कौन नहीं पी रहा भाई आज, तसव्वुर खत्म हो गया उसका। जैसे फिल्में क्या है, फिल्मों को गलत समझते आज सब देखते हैं भाई, कौन नहीं देखते भैया, अब थोड़ा है ना, ये भी आम हो गया, कल ये आम हो जाएगा तो उसको भी अरे सब जिना आम हो जाएगा, अब कौन बचे हुए हैं भाई। एक चीज अगर मुआशरे में आम हो गई तो उसकी हुरमत, उसकी शिद्दत, उसकी खबासत खत्म हो जाती क्या? क्या मतलब इसका? फिर शराब को बहुत बुरी नजर से देख रहे हैं, सिगरेट को अच्छी नजर से देख रहे हैं, लाओ भाई बोल के पिला रहे मेहमानों को, शराब भी पिलाते कल वो भी आम हो जाती, लाओ भाई थोड़ा पैक लेके आओ भाई, वजीर बिस्किट और नाकआउट उकआउट पता नहीं क्या क्या चीजें, अल्लाह बचा के रखे। बियर भी हराम, विस्की भी हराम, इन चीजों से अपने आप को बचा। ये हराम चीजें जो जिंदगी को तबाह कर देती है, मोमिन पाक और साफ रहता है, हराम चीजों से अपने आप को बचाता है। अल्लाह ताला मुझे आपको और दुनिया के तमाम मुसलमानों को इस बात की तौफीक दे कि हम हर अल्लाह ताला ने जो चीजें हम पर हराम करार दी हैं, हमको मना किया है, चाहे वो जादू हो, चाहे वो शराब हो, चाहे वो नशावर चीजें हो, या मोमिना औरतों पर इल्जाम लगाना हो, या साथ हलाक करने वाली चीजें, या इसके अलावा गीबत, चुगलखोरी वगैरह, झूठ, झूठी गवाही। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला मुझे और आपको इन तमाम चीज़ों से अपने आप को बचाने की तौफीक अता फरमाए। वितर के बाद इन तमाम चीज़ों से अपने आप को बचाने की तौफीक अता फरमाए। और ये रमज़ान का महीना चल रहा है, अपनी इस्लाह का महीना चल रहा है, जहन्नम के दरवाजे बंद हैं, जन्नत के दरवाजे खुले हुए हैं, लिहाजा हम आराम चीज़ों से तौबा कर लें, सच्चे दिल से माफ़ी मांग लें, तो इंशाअल्लाह खैर होगा, बेहतर होगा, अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ कर देगा।